यहाँ से चेक करोगे, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से कोई तार तो जैसे ये तार छूटा हुआ है, इस तरह भी तार छूट जाता है या जल जाता है। ठीक है, आज की वीडियो में हम दिखाएंगे ये जो स्टैंड फैन है ये कैसे टिक करते हैं। ठीक है, और इसका क्या प्रॉब्लम है। इसका प्रॉब्लम है गाइस, इसके अंदर से कुछ गुनगुना से आवाज़ आ रहा है। मैं भी सही से नहीं पता इसका विंडिंग जैसे देख कर तो पता चल रहा है विंडिंग नहीं जला है, लेकिन कुछ तो दिक्कत हुआ है। या तो ये जाम होगा या कोयल में कोई प्रॉब्लम होगा। और इसका कोयल कैसे चेक करते हैं वो भी हम दिखाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हो इससे कितना तार निकला है, 1 2 3 4 5, और इसे हमने गनते वक्त एक तार हमारा छूट गया है। शायद इसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो रहा है, वो भी हम देखेंगे। ठीक है, हमारा तार है ये शायद हमारा कॉमन तार होगा। इधर हम खुलेंगे तो पता चल जाएगा कि कौन सा कलर कॉमन है, और आप भी कैसे कॉमन को पहचानोगे वो भी हम बताएंगे। ओके गाइस, तो ये जो हमारा जो स्टैंड फैन है ये अभी नहीं चल रहा है। कस्टमर हमारे पास लेके आया है, बोल रहा है क्या प्रॉब्लम है भैया देख के बताओ। तो ठीक है, तो आप सब भी देखिए इसका क्या प्रॉब्लम है, और इसको सारे नाट खोल लेने के बाद इसको आराम से रखना है। हम मेन जो हमारा वीडियो का पॉइंट है, हम इसका कोयल चेक करेंगे, टेस्ट करेंगे इसको कॉमन कौन सा है, कौन सा कलर वाला कॉमन है, और कौन सा तार हमारा स्पीड का है, 3 स्पीड का। ये जो 3 स्पीड का फैन है इसमें टोटल हमने दिखाया था 5 वायर है। तो देख सकते हो जैसे कि हमारा इधर से एक मेन लीड आया है, इसमें 2 तार आया है। एक तार हमारा ये वाइट वाला है और एक तार हमारा रेड वाला है। जो रेड तार है हमारा इधर लग चुका है, वो ये तार यहाँ से थोड़ा हटाओ इसको, हाँ है। और 2 तार जॉइंट हुआ है। जो हमारा एक ग्रीन तार है, एक ग्रीन तार यहाँ आ चुका है कोयल में। ठीक है, और ये जो तार है एक कॉमन तार है। आप बताओगे ये कॉमन तार कैसे हुआ, क्योंकि ये तार जो हमारा मेन लीड के साथ लगा हुआ है। आप इस तरह देखोगे जो तार कैपेसिटर और कोयल से आया हुआ तार और मेन लीड के साथ एक साथ में जॉइंट होगा, वही कॉमन तार है। इसे तो एक कैपेसिटर में गया है, कैपेसिटर को लाइन मिलना है पड़ेगा, फिर यहाँ होके यहाँ आएगा कैपेसिटर की जो लाइन है। ठीक है, यह सीरीज होके आएगा और आके हमारे कोयल में कैपेसिटर की लाइन जाएगा। ठीक है, ग्रीन वाला तार जो है एक कॉमन तार है। ठीक है, ये वाला कॉमन तार है, और ये जो कैपेसिटर है ये भी इससे लाइन ले रहा है, और इससे लाइन लेके यहाँ लाइन भेज रहा है। कहाँ देख सकते हो ये जो ब्राउन कलर का तार है, यहाँ से हमारा कैपेसिटर का लाइन कोयल में जा रहा है। ठीक है, और हमारा ग्रीन तार कॉमन वाला है, और बाकी जो 3 तार देख रहे हो ग्रे कलर, ब्लू कलर और येलो कलर का, ये तीनों तार हमारा 3 स्पीड का काम करता है। पहले आपको एक फ़ोटो खींच लेना है अगर आप कनेक्शन भूल जाते हो। ठीक है, फिर इसको यहाँ से कॉमन तार जो हमारा कॉमन तार है उसको अलग कर लेना है। ठीक है, ये हमारा कॉमन तार है, इसको अलग कर लेना है। ठीक है, और ये जो हमारा कैपेसिटर में गया है इसको भी अलग कर लेना है। इसको भी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, क्योंकि ये हमारा स्टार्टिंग कोयल के, ये जो कैपेसिटर की लाइन है ये हमारा स्टार्टिंग कोयल है, इसको भी खोल लेना है। इसको खोल के आप क्या करोगे, आपको एक सीरीज टेस्ट लैम्प की ज़रूरत है। ठीक है, इस तरह एक सीरीज़ का टेस्ट लैम्प बना लेना है, और फिर हम हमारा सीरीज़ की टेस्ट लैम्प को ऑन कर लेना है। सीरीज़ की टेस्ट लैम्प को हमने ऑन कर दिया, फिर आपको क्या करना है, ये जो हमारा कॉमन तार है कॉमन तार से लगाओ। कॉमन तार में एक नूब को पकड़ लेना है, और एक नूब को आपको यहाँ जो स्विच में 3 तार दिख रहे हैं ना, एक तो हमारा पहले से टूटा हुआ है उसको चेक करने की ज़रूरत नहीं, बाकी जो तार है उसको चेक करो। यहाँ पे नहीं, एक ग्रीन यहाँ पे लगाओ, एक येलो में लगाओ और एक ग्रीन में लगाओ। ठीक है, पहले हमें येलो को चेक कर लेना है। येलो हमारा सही है। कैसे पता चला, ये बाल थोड़ा सा जल रहा है। अगर ज़्यादा जलेगा तो शॉर्ट है, ऐसा तो इस तरह जलेगा तो अच्छा है। ओके, फिर हम इस नोब को इधर के रखेंगे, ब्लू के पास रखेंगे। तो ब्लू में हमारा कोई स्पार्क वगैरह नहीं कर रहा है। देखिए, तो देख सकते हो ब्लू में कुछ नहीं आ रहा है। ठीक है, क्योंकि ब्लू उधर टूटा हुआ है इसलिए नहीं आ रहा है। फिर आपको ग्रे में रखना है, ग्रे में रखो, हाँ उसमें भी कुछ नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब हमारा सिर्फ येलो कलर का कोयल अच्छा है, बाकी दोनों ख़राब है। ठीक है, फिर तुम कैपेसिटर का जो लाइन है इसमें भी रखना पड़ेगा। ये हमारा स्टार्टिंग कोयल है, हाँ इसमें भी कुछ नहीं आ रहा है, तो पक्का इसका कोयल में दिक्कत है। आप इसको खोलना पड़ेगा, हमें चेक करोगे यहाँ से कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से कोई तार तो जैसे ये तार छूटा हुआ है इस तरह भी तार छूट जाता है या जल जाता है। ठीक है, इधर से कोयल चेक हो जाने के बाद गाइस
आपको क्या करना है, हमारा प्रॉब्लम तो इस कॉइल में है, इसलिए हमें इस कॉइल को खोलना पड़ेगा, ठीक है। इस कॉइल को खोलने के लिए आपको ये जो साइड का बेल्ट है इसको खोल लेना है। इसको खोलना बहुत आसान है, ठीक है। इसको खोलने के बाद इसको कॉइल घुमाना है, ठीक है, और इसको इस तरह खोल लेना है। इसको खोलने के बाद इसको भी खोल लेना है, ठीक है। जो 4 स्क्रू है इसको भी खोल लेना है। इसको खोल के आपको ये जो यहाँ पे देख रहे हो इसको खोलना पड़ेगा। ये खोल दो। ठीक है, इसको इस तरह हटा लेना है। ओके, यहाँ पे और एक स्क्रू मिलेगा, इसको भी हटाना पड़ेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से तार को खोल लेंगे। तो यहाँ से खोल दो सारे तार को। आप इसको फोटो खींच के खोल सकते हो अगर आपको कनेक्शन नहीं पता है। और तो इस तरह आप इसको अलग कर दीजिए। अब यहाँ से अलग हो जाएगा, देख सकते हो। यह हमारा पूरा फुल बॉडी आउट हो चुका है। और यह हमें सिर्फ मोटर में काम करना है। मोटर में काम करने के लिए आपको ये भी एक दिक्कत है, इसको नहीं खोलना पड़ेगा, ठीक है। आप चाहे खोल भी सकते हो और नहीं भी खोल सकते हो। मेरा रिकमेंडेड है इसको ना खोले, क्योंकि इसको बाद में सेट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी। इसलिए डायरेक्टली इधर से नाट खोलिए, ठीक है। आपको चारों स्क्रू खोल लेना है, ठीक है, रखना है। फिर यहाँ से अलग कर दो। हाँ, आराम से करना है, देख सकते हो। इस तरह आप आराम से करो। फिर हमारा ये जो बॉडी है इसको पूरी तरह से हम साइड में रख देंगे। और हमारा ये तार, ब्लू तार हमारा टूट चुका है। इस तरह इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा बार टूट जाता है, ठीक है। जो देख रहे हो ना, ये धागा है, ये धागा को भी काट लेना है। ये धागा काटने वक्त आपको ध्यान रखना है हमारा कॉइल की किसी तार ना काटे, ठीक है। इसको काटने के आप चाकू से भी इसको काट सकते हो और इस तरह हाथ से भी खोल सकते हो। आराम से करना है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा रिस्क होता है। इसको तो हमने ये भी हमारा टूटा हुआ है। गाइस, इस तरह खोल लेना है। और यहाँ पे देख सकते हो क्या हाल है इसका, ठीक है। अभी क्या करना है, हमें एक एक तार को जॉइंट देना है। जैसे हमारा हलुद तार से ये तार टूट चुका है, तो पहले हम इसको खोल के अच्छे से जॉइंट देंगे। ओके, तो इसको जॉइंट देने के लिए आपको क्या करना है, एक चाकू ले लेना है। चाकू से इसको आराम से, हमें यहाँ से जो तार हमारा निकला है यह नहीं टूटना चाहिए, ठीक है। से यहाँ पे पकड़ेंगे और इस तरह सिल देंगे। यहाँ पे हम इसका पूरी कवर को हटा लेंगे और ये जो हमारा जॉइंट है, इस जॉइंट से ये टूटा हुआ तार को निकाल लेंगे, ठीक है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और आपको एक एक तार करके निकालना है। ऐसा नहीं सबको एक साथ में हटा दो और एक साथ में जॉइंट कर दो, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि बाद में आप भी कंफ्यूज हो जाओगे कौन सा तार कहाँ लगा हुआ था, ठीक है। तो अभी इसको इस तरह हटाने के बाद इस तार के ये जो तार है ना, यह देख सकते हो थोड़ा सा व्हाइट है और यहाँ पे थोड़ा कलर है। यहाँ पे बार्निश दिया हुआ है, तो इस बार्निश को भी, बार्निश एक तरह की, इस ये जो कवर देख रहे हो ना, इस तरह का एक कवर होता है, तो इसको भी आपको हटाना पड़ेगा। इससे आप चाकू से भी हटा सकते हो या आप मैच मार के या दसलाई मार के इसको हटा सकते हो, ठीक है। हम इसको अभी चाकू से हटा लेंगे, क्योंकि हमारा पंखा चल रहा है, अभी दसलाई काम नहीं करेगा। इस तरह से इंसुलेशन हटाने के बाद ये दो तार को आपस में जॉइन करो। ज़्यादा मत घुमाओ। तार हमारा येलो वाला तार है, ये टूटा हुआ था इससे, तो हम येलो वालों से कुछ तार को फेंक देंगे, काट के कुछ तार को फेंको। फिर इसका इंसुलेशन हटाओ। आपको इस तरह पाइप की ज़रूरत पड़ेगा। बहुत सारे फैन में ये ब्लू वाले तार कॉमन रहता है, तो यहाँ इस पे यहाँ नहीं है, जैसे थे हम ऐसे लगाएंगे। हमारा मेन काम है सिर्फ ये जो जॉइंट है इसको रीजॉइन करना, ठीक है। आप भी इस तरह रीजॉइन करें और इसका लास्ट में इसका फॉल देके, तो फिर हमारा रह गया ये जो ग्रीन वाला और
लेकिन ये ये वाला, साला कर ठीक क्या है। रहा है यहाँ पे? तो इसको भी हमें यहाँ पे पकड़ लेंगे हम, और हमारा भाई इसको पकड़ लेंगे। और जो तार हमने इससे खुला है वही तार को वहीं पे लगाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं हम चेंज कर दे, फिर हम रेड तार को जहाँ से खुला था वहीं से फिर लगा रहा है। ये एल्यूमिनियम कोयल में गाइस एक दिक्कत है, शायद आप यहाँ इसी तरह आयरन वगैरह नहीं मार सकते हो, क्योंकि एल्यूमिनियम में आयरन पकड़ता ही नहीं। फिर है जो हमारा ग्रीन तार है, ये वाला तार हमारा कॉमन तार है, तो इसे भी हमें खोल लेना है। फिर यहाँ पे हम ग्रीन तार को लगाएंगे और उसके बाद इसका टेस्ट करेंगे। पहले तो हमारा इसको कुछ दिखाया नहीं, सिर्फ हमारा ये जो येलो कलर है, येलो कलर आया था, बाकी कलर नहीं आया था। तो इसको हम लगाने के बाद फिर टेस्ट करेंगे हमारा कोयल सब आ रहा है या नहीं आ रहा है, या और कहीं पे टूटा हुआ है, कुछ भी है हम इसको चेक करेंगे, ठीक है। फिर फाइनल में हमने ग्रीन तार को भी ज्वाइन कर लिया। फाइनली इस सारे को हमने फिर से रीजॉइनिंग कर दिया। ये जो तार है इसको आपको इस तरह नया करके लगाना है, ठीक है। जो तार जहाँ से खुला है वही तार वहाँ से लगा देना है, बस इतना सा काम करना है। और फिर हम टेस्ट करते हैं, और इसका रिजल्ट हम भी नहीं जानते क्या हमारा कोयल ठीक अभी हो जाएगा या नहीं। तो एक बार हम चेक करते हैं आपके सामने और देखते हैं कि कोयल आया है। फिर हम अभी सीरीज लैंप को करते हैं ऑन और टेस्ट करते हैं, ठीक है। देख सकते हो, हाँ इसको लगा कर रखो, ग्रीन में लगाएंगे आप। फिर पहले जैसे ग्रीन में एक नोब को लगाएंगे और एक को हम कैपेसिटर की जो लाइन को देखेंगे। देख सकते हो कैपेसिटर का हमारा जो स्टार्टिंग कोयल है यहाँ पे जल रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमारा कैपेसिटर रेड में था, तो अभी ये आ गया, इसका मतलब हमारा कोयल अभी सही है। और हम इस तरह बाकी को देखेंगे, ठीक है। ये जो हमारा येलो वाला तार है, येलो वाला हमारा 3 नंबर का स्पीड है, इसको हम चेक करें और ये भी दिखा रहा है। फिर चेक करो, हाँ देख सकते हो ये हमारा 2 नंबर का है, और ये कहाँ है, ब्लू वाला है। फिर हम ग्रे को चेक करेंगे, लास्ट हमारा ग्रे है, और देख सकते हो ये ग्रे भी हमारा जल रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा गाइस कोयल बिल्कुल सही हो चुका है। और इस तरह आप देख सकते हो हम स्टेप बाय स्टेप दिखाया है, बस इतना सा काम करना है, इसको खोलना है और इसको रीजॉइनिंग दे देना है। बिना कोई रीजॉइनिंग करना पड़ेगा, ना आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत है। सब कुछ काम खत्म होने के बाद आपको इस तरह से वो एक धागा से पूरे कोयल को रीजॉइनिंग करना है, ताकि कोई तार यहाँ से ना निकल ना जाए, ठीक है। और फिर हम इसको सेटअप करते हैं। पहले सेटअप करने के लिए आपको नहीं ऐसा नहीं, ये जो तार जहाँ से निकला है ये पीछे से रहेगा, ठीक है, और ये सामने से रहेगा। तो यह वाला हमारा सामना है, नहीं ऐसा मत करो। पहले इसको घुसाओ, हाँ ये आराम से यहाँ पे बैठ जाना चाहिए, ठीक है। कोला को घुसा दो अंदर, को टाइट कर देंगे और इसको फिट करेंगे। फिर ये जो नाट है इसको पहले थोड़ा सा टाइट करके आपको एक क्रॉस बाई टाइट करना है, इसको करना है और इसको करना है, इसको करना है, इसको करना है, ठीक है। इस तरह क्रॉस बाई टाइस हम कर लेंगे, ठीक है। टाइस रिपेयरिंग करने के बाद हमारा मोटर अभी इस तरह से इस लेवल पे आ चुका है। तो इसको कैपेसिटर कैसे लगाते हैं वो हम दिखाएंगे। और वो कैपेसिटर इधर लगा हुआ था, लेकिन अभी हम डायरेक्ट कैसे लगाएंगे। अगर डायरेक्ट लगाना आपको सीख गया तो उधर भी आप लगा सकते हो, बहुत ईजी है, ठीक है। अभी हम इसको डायरेक्ट कैपेसिटर कनेक्शन करेंगे और इसको घुमाएंगे और चेकिंग करेंगे कि ये हमारा जो राउटर है ये घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसका कैपेसिटर कैसे लगाते हैं। इसका कैपेसिटर लगाने के लिए हमें क्या करना है, इसका कैपेसिटर का लाइन जिसे हमने खुला था पहले दिखाया था, ये जो पिंक कलर का वायर है ना, ये पिंक कलर का वायर हमारा कैपेसिटर है, ठीक है। इसमें सीरीज होकर कैपेसिटर का लाइन जाएगा। और ये जो हमारा ग्रीन वाला तार है ये हमारा तार कॉमन है, तो ये हर फैन में अलग अलग होता है। ये सीरीज टेस्ट लैंप से आप निकाल सकते हो। मान के चलो आपको पता नहीं चला कि यह कौन सा तार क्या है, पहले तो मैं सजेस्ट करूँगा आपको मार्क करके या फोटो खींच के इसको खुलना चाहिए। फिर भी आप लोग अगर भूल गए हो कौन सा कैपेसिटर का लाइन है और कौन सा स्टार्टिंग मतलब कौन सा कॉमन है और किस में आपको किस वायर को स्विच के साथ कनेक्शन करना है, तो उसके लिए हम सीरीज टेस्ट लैंप से आप कैसे चेक करोगे वो अभी बताएंगे, ठीक है। तो पहले हमें सीरीज बोर्ड को लगा देना है
और अभी हम चेक करेंगे जो जिस दो तार में हमारा बल्ब बिल्कुल सा धीमी चलेगा वो दो तार हमारा कैपेसिटर का लाइन है और कॉमन तार है, ठीक है। कॉमन लाइन और कैपेसिटर का लाइन है, ठीक है। तो अभी देख सकते हो हम लगा रहा है। पहले ये दो तार में बहुत ज़्यादा लाइट जल रहा है, इसमें भी बहुत ज़्यादा लाइट जल रहा है, ठीक है। और इसमें भी बहुत ज़्यादा लाइट जल रहा है, ठीक है। अभी हम ये जो ग्रीन है ये वो इसमें, और हमारा जो पिंक कलर है उसमें लगा रहा है। तो उसमें लगाते वक्त देख सकते हो बल्ब इधर स्पार्क तो हो रहा है, लेकिन बल्ब बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। क्योंकि नहीं जल रहा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है। आप अगर गौर से देख सकते हो तो थोड़ा सा ग्लो हो रहा है, लेकिन पूरी तरह से नहीं हो रहा है। इसको चेक करने के लिए हम इसमें बल्ब का साइज़ थोड़ा सा छोटा कर दे रहा है। जैसे यार 200 वाट का था, अभी 100 वाट का बल्ब लगा रहा है। और अभी देखते हैं कि यह चलता है या नहीं चलता है बल्ब, ठीक है। अभी हम ग्रीन और हमारा इसमें लगा रहे हैं, तो देख सकते हो हमारा बल्ब थोड़ा सा ग्लू हो रहा है। लेकिन अगर इन सब के साथ लगाएंगे हम तो देख सकते हो बहुत ज़्यादा ग्लू हो रहा है। देख सकते हो बल्ब बहुत ज़्यादा ग्लू हो रहा है। सब में बल्ब ज़्यादा ग्लू हो रहा है, लेकिन इसके साथ बल्ब बिल्कुल कम ग्लो हो रहा है। जिसमें बिल्कुल कम ग्लो होगा वही लाइन आपका कैपेसिटर का लाइन है, और उसी के साथ आप कैपेसिटर को जोड़िए, ठीक है। और अभी क्या करेंगे हम गाइस, अभी हमारा जो ये कॉमन तार है और ये हमारा जो पिंक कलर तार है, इन दोनों के साथ कैपेसिटर की दो लाइन को लगा देंगे। तो चलिए हम फटाफट लगाते हैं, ठीक है। अभी हमने कैपेसिटर की लाइन को कॉमन और पिंक कलर के साथ लगा दिया, और बचते हैं हमारे पास 3 तार। ये 3 तार हमारा 3 स्विच में लगेगा, जो हमारा फास्ट सेकंड थर्ड वाला जो स्पीड कम ज़्यादा होता है उसी के लिए, ठीक है। और अभी देख सकते हो ये तो कॉमन है और ये पिंक है, हमें पता है। अगर आपको नहीं पता तो आप फैन को अगर इसमें भी देंगे तो फैन घूमेगा, इसमें भी देंगे फैन घुमाना, क्लॉकवाइज घुमाना है फैन को, ठीक है। तो अभी हम इसको टेस्ट करते हैं। हमें ये नहीं पता कि ये फैन घूमेगा या नहीं घूमेगा, चलो एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो हम कॉमन के साथ एक लगा दिया है तार, एक नोब है, और दूसरा नोब हम लगाएंगे जो हमारा किसी भी 3 तार से एक तार से। तो चलो, तो आप देख सकते हो गाइस हमारा फैन घूम रहा है। आपको ऐसे पता नहीं चलेगा क्योंकि फैन का शाफ्ट बहुत छोटा है, इसलिए हम इसमें एक ब्लेड टिप लगा देंगे और आपको दिखाएंगे। तो अभी हमने यहाँ पे एक मार्क कर दिया ताकि आपको पता चले कि फैन किस तरह से घूम रहा है। तो चलो हम कॉमन में लगा देते हैं और की स्पीड में लगा देते हैं। देख सकते हो फैन हमारा इस एंगल में घूम रहा है, मतलब क्लॉकवाइज घूम रहा है। अभी हम यहाँ पे एक स्नोब को लगा देंगे और फिर यहाँ देख सकते हो अब हमारा फैन एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, मतलब उल्टा घूम रहा है। ओके, तो क्या करना है गाइस, हमें फैन को किसी भी तरह क्लॉकवाइज घुमाना है। तो क्लॉकवाइज घुमाने के लिए आपका इस तरह से कनेक्शन निकाल सकते हो। अगर इस तरह हमने इस मोटर को तो रिपेयर कर दिया है, कुछ नहीं किया, सिर्फ ये तार को चेंज किया और बिल्कुल फिर तार को भी चेंज नहीं किया, सिर्फ इसको रिजॉइनिंग किया। मतलब जो तार में हमारा नमी आ गया था और थोड़ा सा जल गया था, तो उन सब तार को हमने फिर से री करके लगा दिया है। फिट करने स्टैंड के साथ फिट करने के लिए पहले आपको इस वायर को अंदर में घुसाना पड़ेगा, ठीक है। इस इधर आने के बाद क्या करना है गाइस, ये जो आपका मोटर के जो शाफ्ट है इसको यहाँ पे लगा देना है पहले, जैसे तैसे, हाँ ये घुस जाएगा। फिर आपको यहाँ पे एक स्क्रू लगा देना है साइड वाले में, जहाँ से हमने एक स्क्रू खुला था। ये यहाँ की नट को लगा देना है। देखिए हमारा यहाँ की नट लग चुका है, ठीक है। जैसा हमने आपको बाहर टेस्ट करके दिखाया था, जो हमारा 2 लाइन कैपेसिटर के साथ लग जाएगा, जो बिल्कुल धीमी से चलेगा, और जो 2 लाइन हमारा कैपेसिटर के साथ लग जाएगा, वही 2 लाइन को हमने यहाँ पे देख सकते हो एक कैपेसिटर में लग चुका है, और यहाँ पे देख सकते हो एक कैपेसिटर के साथ लग चुका है। और ये जो तार है ये मेन लीड से आया है हमारा, यहाँ पे जो हम बोर्ड में लगाते हैं जो तार, उस तार से आया है। एक तार इधर हमारा यहाँ पे लग गया। अगर ये जो रेड वाले तार को हम यहाँ लगा देंगे तो हमारा फैन एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, मतलब उल्टा घूमेगा, ठीक है। तो इस तार को आप चेंज करके इस तरह लगा सकते हो अगर आपका गलती हो गया है और कोई फोटो वगैरह ना हरा के, तो ठीक है।
और इधर देख सकते हो हमारा मेन लीड से आया हुआ जो 2 तार, वो एक तार स्विच में लग चुका है। यहाँ पे स्विच में लग चुका है, देख सकते हो। ठीक है, यहीं से हमारा कनेक्शन मिलेगा। हमारा जो 1 2 3 में ये जो 3 तार है, ये जो 3 तार, इस तीनों तार को हम यहाँ लगा देंगे। ठीक है, तो फटाफट से चलो इस 3 तार को लगा देते हैं। देख सकते हो हमने जो हमारा 3 तार रह गया था, उसी 3 तार को हमने स्विच में किस तरह से लगा दिया। आपको इस तरह से लगा देना है, और हो सके तो इसमें आयरन भी डाल सकते हो। ठीक है, सिंपलिसिटी इसको इधर बैठा देना है। यहाँ के सारे स्क्रू को लगा देने के बाद आपको इसका ये वाला प्लेट को भी लगा देना है। ठीक है, ढक्कन लगाने से पहले इधर से जो लॉक हमने खुला था उसको भी लगा देना है। ठीक है, उसको आप पहले भी लगा सकते हो या लास्ट में भी लगा सकते हो। ठीक है, फिर इसको लगा देने के बाद इस तरह से आपको ढक्कन को बैठा देना है। और ढक्कन को बैठा के आपको जो ये वाला है, ये वाला एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। एक देख सकते हो सब कुछ लगाने के बाद अभी हम इसका ढक्कन लगा के और प्लग लगा के डायरेक्टली चेक करेंगे स्विच वगैरह सब कुछ काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, कुछ और दिक्कत है या नहीं। ठीक है, अभी हम इसका कर रहे हैं स्विच ऑन और देखते हैं कि हमारा फैन घूमता है या नहीं घूमता है। ठीक है, तो चलो 1 2 3 स्टार्ट। वाह, देख सकते हो गाइस हमारा फैन बिल्कुल ठीक हो चुका है और इसका स्पीड भी कंट्रोल हो रहा है, सारा स्विच भी काम कर रहा है सही से, देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप भी कर सकते हो रिपेयर बिना रिवाइंडिंग करके। रिवाइंडिंग की कोई ज़रूरत नहीं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना मेरे दोस्त। आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। ठीक है।